Good evening, everyone. Those who have joined the class, please write your names in the comment section. We'll be starting with the art and culture class, the first class. Okay, and in just 2 minutes from now, please write your names in the comment section, those who can hear me and those who have joined the class. You can see that these are the topics of your class 11 NCERT of Fine Arts, and as we had discussed earlier also that we'll be covering two books for art and culture. Basically we'll follow the NCERT definitely, okay, that is your class 11, but in NCERT some of the topics are missing, and that is why we'll deal with the topics from Nitin Singhania. Okay, from the book of Nitin Singhania we'll be dealing with the topic. So we know that in the NCERT of class 11 in the fine arts book, we have this chapter that is about the paintings of prehistoric rock paintings. Then we have the arts of Indus Valley, then arts of Mauryan period. Then we also have the post-Mauryan trends in Indian art and architecture. Okay, that is can be said about the Gupta dynasty and everything. Then we have later mural traditions, temple architecture and sculpture, Indian bronze sculpture, and along with that some aspects of Indo-Islamic architecture. Okay, now we will not start from this chapter first. Okay, we'll start from this topic today, because since we have been dealing with a medieval history and you are already aware about these topics, so I want to first complete this architecture and art of topic of your medieval history classes, and after that we'll move ahead with this subsequent topics. So in order to deal with the classes of art and culture, we'll be discussing this NCERT of class 11 fine arts, and I hope you all have, okay, you all have the books of Nitin Singhania. Okay, aapke paas Nitin Singhania agar kitab nahi hai, then I can give you the soft copies, and when the lockdown is over, like, or it is already over, the markets are there, okay, it is open, so you can grab a copy of Nitin Singhania's latest edition. Even if you have the second edition, no problem, you can study from there. Okay, not much addition has been done in the third edition. So yahan se we will be discussing some other topics, jaise aapka UNESCO heritage sites, okay, then some martial arts, then the religion chapter, okay, then UNESCO mein aapka do chapter cover karna hai, tangible along with your intangible. Then we'll also see about the different dance forms of India along with your different musics, okay, and we will be discussing these topics in great details, because we'll cover the both the books of Nitin Singhania along with your fine arts book of class 11 NCERT. Okay, so today we'll be beginning now with our Indo-Islamic art. Okay, we are beginning with our Indo-Islamic art, and there I would like to start with our fine arts book chapter 8, that is your some aspects of Indo-Islamic architecture. Fine. So, and if we see the book, that is our Nitin Singhania, there also we need to follow some of the aspects, because it is very important. वहाँ पे काफी अच्छे-अच्छे diagrams भी बनाया हुआ है, ठीक है? We'll see that. But before we move to the Nitin Singhania book, let us now begin with the fine arts book. And you can see we have compiled this entire book in a page number in around 112 pages. Okay, because इसमें काफी diagrams हैं, and that is why the page numbers required is more. Otherwise, we have compiled all the things. Okay, and these diagrams have been inserted, so that it helps you. Okay, this can be said as a subset of your NCERT. Okay, so diagrams are taking a lot of places. Otherwise, I have also added many points from other sources also here. So we'll see everything in details one by one. Nothing to worry about. And aapka art and culture agar kisi ka bhi weak hai, okay, if you find this subject very difficult, trust me, after our classes it will become very easy for you, and you'll be able to solve maximum questions, okay, in the exam. And you can see we have compiled everything, all the chapter wise, okay, along with your diagrams. So this will definitely help you in your revision, okay. Aapka jo bhi art and culture se, and this is
दिस इज डन फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ बोथ प्रीलिम्स एज वेल एज मेंस. ठीक है, इट इज नॉट ओनली डन फ्रॉम द प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव. दिस नोट्स विल बी होलिस्टिक नोट्स फॉर यू फ्रॉम योर मेंस पर्सपेक्टिव ऑल्सो. वी हैव रिटन डाउन एंड एवरीथिंग इज इन पॉइंटर्स फॉर्मेट. ठीक है, सो दैट इट बिकम्स वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड एंड ग्रैब द कॉन्सेप्ट्स. एंड यू कैन सी आई एम जस्ट गोइंग थ्रू सिंस दिस इज द फर्स्ट क्लास ऑफ टूडे. ओके, सिंस टूडे इज द फर्स्ट क्लास, I am just going through what we'll be discussing, and you can see everything is there. Okay, everything is there. और यही से सारे questions आते हैं. अगर आप में से किसी ने भी अगर आपने अगर previous year's questions देखा है, okay? And can you tell me what is this form? Okay, this is a rock cut cave. लेकिन हम देखेंगे इसमें आर्कुएट है, लिंटेल है या फिर अलग form of architecture है. We'll see everything in details. और this is about the Buddhist stupas and everything. हम सारे चीजें अच्छे से कवर करेंगे इसमें. ठीक है, एंड वेरी ब्यूटीफुली वी हैव टेकन ऑल द थिंग्स फ्रॉम द एनसीईआरटी अलोंग आल्सो विल बी कवरिंग द नितिन सिंघानिया बुक. ठीक है, सो आई वेलकम यू ऑल टू आवर फर्स्ट क्लास ऑफ आर्ट एंड कल्चर, एंड आई होप यू ऑल विल एंजॉय दिस वेरी ब्यूटीफुल जर्नी. एंड थ्रू आर्ट एंड कल्चर आई कैन प्रॉमिस यू वन थिंग, दैट यू विल नो आवर इंडिया बेटर. ओके, एज कम्पेयर टू वॉट यू नो द कंट्री एज ऑफ नाउ. But I can bet on this that इसके बाद आप अपने देश को और deep में detailed manner में you will understand our country. We'll see everything, and you can see अभी recently mains में आया था question of UPSC Greco-Roman influence of Indian art and architecture. ठीक है, and we'll understand everything in details. ठीक है, इसमें क्या divinity aspect ज्यादा है इस मूर्ति में या फिर muscularity aspect ज्यादा है. ठीक है, we'll see everything in details. What is the difference between your Gandhara art and Mathura art and Amravati school of art? और एक बार आप मेरे video lectures सुनने के बाद, it will become very easy for you all to grab the concepts. ठीक है, we'll understand everything in details. We'll follow the books. और हम 10 से 15 classes में, 15 इसीलिए बोल रहा हूँ because I want to do it in detailed manner. ठीक है, I just do not want to skip the things in a faster manner. और बस आपको मैं नहीं ऐसे छोड़ना चाहता हूँ. ठीक है, so this will become very very in detailed manner. We'll do these things. Okay, we'll cover these topics in a detailed analysis. ये पूरा NCERT है along with the Nitin Singhania also. Okay, and we will complete this within 15th of June. Okay, that is for definite reasons. We'll complete art and architecture, art and culture of our syllabus of APSC new syllabus also and UPSC existing syllabus also from both prelims as well as mains perspective. ठीक है, सो ये हम हर चैप्टर करेंगे. ये कोई बोल सकते हैं कहाँ पे? ओके, दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल रॉक कट केव. ओके, सो यू कैन सी दिस, एंड लेट अस नाउ डायरेक्टली मूव विदाउट वेस्टिंग मच टाइम. ओके, ये सब टेंपल आर्किटेक्चर है, ये भी हम बहुत डिटेल्स में करने वाला है. ठीक है, एंड वी कैन सी दैट दिस इज अ टेम्पल आर्किटेक्चर. हम बहुत डिटेल्स में करेंगे टेम्पल आर्किटेक्चर. यही से क्वेश्चन आते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन, एंड यू विल एंजॉय द क्लासेस फॉर श्योर. ठीक है, अगर किसी को इंटरेस्ट भी नहीं था, देन ऑल्सो यू विल गेन इंटरेस्ट हियर. ठीक है, सो दिस इज द सेकेंड लास्ट चैप्टर ऑफ ब्रॉन्ज एज. नाउ वी आर मूविंग अहेड विथ द इंडो इस्लामिक एरा ऑफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर. ठीक है, सो दिस इज द बिगिनिंग. दिस इज चैप्टर नंबर 8. Some aspects of Indo-Islamic architecture. I have already told you that why I have selected this topic first, because we have been abhi just now we have completed our Mughals aur hum medieval history padh rahe, you all know, right? So since it is there in your memory, I quickly want to complete this chapter first, and then we'll move ahead with the other portions of the syllabus. Okay, I hope everything is going fine. Yes, and those who have joined the class, please write your names in the comment section. Kindly write your names in the comment section. I hope you are able to hear me and everything is fine. Everything is fine on my side. Okay.
Okay, so those who have joined, please write your names in the comment section. Okay, everyone should write your names in the comment section. So we are moving ahead now. Okay, with the chapter of Indo-Islamic architecture. Now we know that by 7th and 8th centuries, Islam spread ho gaya tha apka towards Spain and India. Humne isko bahut hi details mein cover kiya in your medieval history classes. That is why you will enjoy the art and culture classes because humne ancient khatam kar liya hai, medieval bhi khatam kar liya, theek hai? So ancient and medieval ka knowledge ko use karke, okay, ancient or medieval ka knowledge use karke, we'll see the art and architecture classes in great details, theek hai? So let us see. By this time period, Islam had already come to India by Muslim merchants, ठीक है? Because art and culture, ये culture का जो aspects है, ये कब आपके ऊपर influence होगा? When you are in a direct contact with the people of other culture, okay? So by this time period, we had seen that Muslim merchants, traders, holy men, conquerors, all they had come, okay, to India, and by 8th century, Muslims had begun to construct in Sindh and Gujarat. It was only in 13th century the large scale building activity was began in Turkish state, that is your Turkish conquest of northern India. Okay, so 13th century to aapko pata hai, because by this time period aapka Delhi Sultanate start ho gaya tha, aur Delhi Sultanate ke aane se hi aapka maximum jo prominent characteristics hai of aapka Indo-Islamic architecture, now those will actually begin now. Okay, and by the 12th century, India was almost already familiar with the monumental constructions in the Dandasize settings. Okay, so inka kuch techniques wagera hai, okay, and embellishments with prevalent and popular such as what is trabeation. Okay, ye trabeation kya hai, ya fir arcuation method kya hai, we'll see those things. And while arcs were shaped in wood and stone, these were unable to bear the weight of the top structure. Okay, anyways, we'll see these portions now, okay. Let me just do one thing. Okay, let me just download the Nitin Singhania book also so that I can show you some of the images from there also. Okay, just give me 2 minutes for that. Let us see from this diagram itself. Okay, yeah, now we are talking about what? We are talking about the some of the important characteristic features of Indo-Islamic style. ठीक है, so सबसे पहले आपको एक चीज में और बता देता हूं कि यहां पे पहला पॉइंट में आई कैन राइट इट डाउन फॉर यू वन पॉइंट दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. इंडो इस्लामिक आर्ट वॉज ऑल्सो नोन एज योर इंडो सारासेनिक. Okay, it was also known as your Indo-Saracenic architecture. So this point is very, very important from prelims perspective also. So सबसे पहले हम क्या-क्या actually देखने वाले हैं? What are the things that we are going to understand? Okay, that we can very quickly see. So Indo-Islamic art was also known as your Indo-Saracenic architecture. ठीक है? Now, what are the things that we are going to understand? Now, when we talk about the Indo-Islamic style, we are going to three major things. Okay, we are going to see three major things. And what are the three major things of Indo-Islamic architecture? We will see three parts majorly. Okay, and the first part will be your structural characteristics. यहां से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है? विल बी आल्सो डिस्कसिंग द पास्ट ईयर क्वेश्चंस एंड स्ट्रक्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स में विल सी अबाउट योर आर्कुएट स्टाइल. ओके, विल सी अबाउट योर आर्कुएट स्टाइल. सेकंड, दैट विल सी अबाउट द मीनार्स. ओके, देन थर्ड विल सी अबाउट द यूज ऑफ मोर्टार्स ड्यूरिंग दिस टाइम पीरियड. ओके, आफ्टर दैट वी कैन सी अबाउट द प्रैक्टिकल
कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके, जिसमें आपका स्पेस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आप देख सकते हो कि जो हम अगर हम जमा मस्जिद जाते हैं फिर बहुत ज्यादा स्पेशियस होता है, ठीक है। देन वी ऑल्सो सी सम ऑफ द जाली वॉक्स, ओके, देन वी ऑल्सो सी सम ऑफ द वाटर वॉक्स। अपार्ट फ्रॉम दैट वी विल सी सम ऑफ द डेकोरेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। So we have the PDF there, it says opened up. I think this is there in the chapter number. Just to show you the diagrams, I will take help of this book. Okay, from next class, I will try to keep it ready. I think we have the chapter of Islamic art in the chapter number 8, I guess, or just check it. Yes, it is in chapter number 1 itself, okay, and we'll have to move to page number almost around 56. Yes, we have just reached these pages. Okay. So this is what we are going to discuss now. Okay, you will anyways get the notes also. Thank you, Rustam. Okay. Okay, so this is what we were discussing about. So we'll be discussing about the arcuate style. Okay, then use of minars. I had already written it to you. Okay. So we'll discuss about the arcuate style. Okay, we need to understand what is Trabiat style of architecture. Use of minars, mortar. Okay. Indo-Islamic architecture avoided the use of human and animal figures. This question, this line already came in your prelims exam. Then this was what I was talking about. We'll talk about the spaciousness, massiveness and breadth. Then use of calligraphy. Okay. Then arabesque method. What are all these things? Yeh sab aapko pata hona padega because this is very, very important from exam perspective. Okay. So, sabse pehle, let me, in brief details, let me explain it to you. Okay. What is the आर्कुएट स्टाइल वी आर टॉकिंग अबाउट। तो आप ये देख सकते हो, ये जो एक दो पिलर के ऊपर एक ये स्लैब टाइप है, दिस इज नोन एज योर लिंटल, ओके, दिस इज नोन एज योर लिंटल एंड दिस इज एक्टिंग लाइक अ बीम, दिस इज अ बीम एंड दिस इज फॉर व्हाट, दिस इज टू मेंटेन द रूफ, ओके। सो दिस, ये जो आपका इसके ऊपर अगर हम लोग सपोज आज का जो असम टाइप हाउस है, ठीक है, ऐसे एक स्ट्रक्चर बना के इसके ऊपर हम तीन पट्टी लगा देते हैं, कुछ भी लगाते हैं उसके ऊपर, ठीक है। तो इस प्रोसेस को, इस टाइप ऑफ आर्किटेक्चर को हम क्या बोलेंगे, दिस इज वेरी सिंपल, दिस इज द ट्राबिएटेड रूफ, ओके, दिस इज द ट्राबिएटेड रूफ, ओके। बट अगर इसके जगह पे इफ दिस इज नॉट स्ट्रेट एंड इफ इट इज लाइक दिस,
You can see this. If it is like this, then this is the what? This is the arcuate style. ठीक है, तो दो स्टाइल हमने अभी हमको बोला, आपको बोला कि अबाउट द ट्रेविएशन, ओके, एंड अबाउट योर आर्कुएट स्टाइल. ठीक है, सो यू कैन सी दिस, दिस आर द ब्रैकेट्स व्हिच आर यूज्ड फॉर सपोर्ट पर्पस. एनीवेज, तो दिस इज द ट्रेविएट स्टाइल, दिस इज द लिंटल, एंड द आर्कुएट फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्शन, ओके, वाज इंट्रोड्यूस्ड ग्रेजुअली इन विच आर्क्स कुड सपोर्ट द वेट ऑफ द डोम्स. तो इनको इसके ऊपर आप तीन पत्ती लगाते हो, डोम बैठाते हो, या फिर व्हाट एवर यू कंस्ट्रक्ट, सो यू नीड दिस स्ट्रक्चर टू व्हाट, टू सपोर्ट द रूफ. सो इसके जगह पे जो आर्कुएट आया, ये आर्कुएट किसने लाया? दिस इज अ फॉर्म ऑफ इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर. दैट इज व्हाट फर्स्ट ऑफ फर्स्ट पॉइंट दैट यू नीड टू नो. सो दिस इज व्हाट, दिस इज नॉट नाउ स्ट्रेट लाइक दिस वन, ओके, दिस इज लाइक नाउ लाइक एन आर्क. एंड आप ये देख सकते हो, ऐसे आर्क्स बना के ऊपर दे यूज टू सपोर्ट व्हाट, द डोम. ठीक है, सो द डोम्स रेजिस्टिंग ऑन पेंडेटिव्स एंड स्क्विंचेस एनेबलिंग स्पिनिंग ऑफ लार्ज स्पेसेस लिविंग द इंटीरियर फ्री ऑफ पिलर्स. तो आप देख सकते हो, ऐसे जैसे ये आर्क्स बनाते हैं ना, सो इनके ऊपर सपोर्ट में ये डोम को बैठा देता है. कैन यू सी इट? सो इससे क्या होता है, बीच में नाउ यू डू नॉट हैव टू सेट द पिलर्स. एंड दैट इज व्हाई व्हेन यू विजिट द मॉस्क, ओके, व्हेन यू विजिट द मॉस्क, वहां पे मैक्सिमम मॉस्क में आपको ये बीच में पिलर्स नहीं दिखेगा. जमा मस्जिद आप चले जाओ, इतना बड़ा है वो, ठीक है, बीच में देयर इज नो पिलर. बट इफ यू गो टू हिंदू टेम्पल, यू विल फाइंड फाइंड अ पिलर्स. सो इट्स अ डिफरेंट फॉर्म ऑफ आर्किटेक्चर, ओके, और दे डिड नॉट वांट द पिलर्स इन बिटवीन. व्हाई? इफ यू वांट टू नो, बिकॉज उनका मास गैदरिंग बहुत ज्यादा होता है इस्लाम धर्म में, ओके, हिंदूज में भी होता है बट इस्लाम में भी मास. एंड दैट इज व्हाई वी टॉक अबाउट द स्पेसियसनेस, ओके. सो आई होप यू आर गेटिंग इट. सो यू हैव डिस्कस्ड अबाउट द We have discussed about the first part, that is about the arcuate style. ठीक है, इसको हम बोलेंगे arcuate style. So you, I hope you have understood what is it. And this is coming from the word arc. So this is looking like an arc, right? So this is the your arcuate style. उसके बाद they are also using what, the minars. So minars, I can show you to you in the Taj Mahal diagram. अगर if you have seen the Taj Mahal, right? We'll move to the page later on. मीनार्स क्या होता है, ताजमहल के सारो इन द फोर साइड्स वी हैव व्हाट, द फोर पिलर्स, सो दोज आर द मीनार्स. ठीक है, एंड दिस मीनार्स वर आल्सो इंट्रोड्यूस्ड बाय द इस्लामिक रूलर्स. ये इंडिया आर्किटेक्चर, इंडिया में अपना आर्किटेक्चर में ये यूज ऑफ मीनार्स वेर नॉट देयर फ्रॉम अर्लियर रीजंस, ओके, अर्लियर टाइम पीरियड. एंड उसके बाद वी टॉक अबाउट व्हाट, द यूज ऑफ मोर्टार्स. ठीक है, यूज ऑफ मोर्टार्स, यूज ऑफ मीनार्स. सो देखिए, ये फीचर्स जाना बहुत जरूरी है, बिकॉज मेंस में सिंपल क्वेश्चन आ जाएगा, डिस्कस अबाउट द फीचर्स ऑफ इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर. ओके, सो यू हैव टू राइट अबाउट द आर्कुएट स्टाइल, यू हैव टू राइट अबाउट द यूज ऑफ मीनार्स, यू आल्सो हैव टू राइट अबाउट द यूज ऑफ मोर्टार्स. मोर्टार क्या है? ये एक सीमेंटिंग एजेंट है जो आपका कंस्ट्रक्शन में यूज होता है. ठीक है, अदरवाइज अभी तक क्या यूज हो रहा था, स्टोन पिलर्स वेर बीइंग यूज्ड. ठीक है, स्टोन पिलर्स, जिसमें आप स्टोन पिलर्स यूज करके उसको सीमेंटिंग नहीं किया जाता था, उसमें क्या यूज करते थे आप, उसको डायरेक्टली आयरन से आप उसको लॉक कर देते थे. इफ यू विजिट द सन टेम्पल ऑफ उड़ीसा, सो यू विल सी दैट. इफ यू विजिट द मेनी डिफरेंट टेम्पल आर्किटेक्चर ऑफ नॉर्थ इंडिया एंड साउथ इंडिया, यू विल सी वहां पे सीमेंटिंग एजेंट बहुत लेट यूज किया गया है, बट अर्लियर टाइम पीरियड में दे वर यूजिंग व्हाट, दे लॉकिंग थ्रू आयरन, आयरन मेटेरियल्स. ओके, सो the next important topic that you line that you need to see is Indo-Islamic architecture avoided the use of human and animal figures. ठीक है, आपको देखेगा, you can see later on that when we'll discuss about our suppose maybe rock cut paintings also of our stone age or other paintings, we'll see use or even our temple architecture. ठीक है, खाजुराहो temple में आप चले जाओ या फिर any temple, आपको हमेशा you see human, okay, figures welcoming you. सो बट इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में आपको ह्यूमंस और एनिमल फिगर्स नहीं दिखेगा. एनिमल फिगर्स तो हिंदू टेम्पल्स में बहुत रहता है, आप शिव मंदिर चले जाओ वहां पे आपको एक काऊ का एनिमल फिगर दिखेगा, गणेश का टेम्पल चले जाओ वहां पे आपको एक चूहा दिखेगा, राइट? सो यू विल सी अ लॉट ऑफ एनिमल फिगर्स इन द टेम्पल आर्किटेक्चर, हिंदू आर्किटेक्चर, बट इस्लामिक आर्किटेक्चर में. और इसको हम इंडो इस्लामिक क्यों बोल रहे हैं, बिकॉज इंडियन फीचर्स एंड इस्लामिक फीचर्स बोथ गॉट मिक्स्ड हियर. ओके, एंड दिस इंट्रोड्यूस अ स्पेशियसनेस एंड मैसिवनेस एंड ब्रेथ. तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्पेशियसनेस मैसिवनेस क्यों है, बिकॉज बीच में इस फिगर का कोई पिलर नहीं है, तो बहुत ही स्पेशियस है ये जगह.
ठीक है, एंड बाहर भी नॉट ओनली इंटरनल एक्सटर्नल लेवल पे भी व्हेन वी विल स्टडी अबाउट द ह्यूमायंस चारबाग एंड गार्डनिंग एंड एवरीथिंग, ठीक है। और आप जब भी आप आगरा में सॉरी ताजमहल विजिट करने जाते हो, या फिर ह्यूमायंस टॉम्ब विजिट करने जाते हो, फिर रेड फोर्ट और आगरा फोर्ट और व्हाट एवर यू विजिट, ओके, ऑफ द इस्लामिक आर्किटेक्चर, यू विल सी इट इज वेरी वेरी स्पेसियस, इट इज बिल्ड अप इन अ वेरी बिग एरिया, ओके। सो दे आर वेरी स्पेसियस एंड इन फॉर्म, एंड देन वी कैन सी दैट दे आर ऑल्सो यूजिंग अ लॉट ऑफ कैलीग्राफी एज मीन्स ऑफ डेकोरेशन। तो वील सी दिस पार्ट, ओके, वहां पे कैलीग्राफी इज एक्चुअली यूज फॉर वट फॉर योर वेरी ब्यूटिफुली वी राइट दे आर यूजिंग योर दिस द अरबिक स्क्रिप्ट, ओके, विच इटसेल्फ लुक्स वेरी ब्यूटिफुल, वील सी दैट। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट दे आर ऑल्सो यूजिंग a lot of your arabesque method, okay, that is your arabesque method, and please do not get confused with your arcuate and arabesque method, okay, arabesque method is this one, okay, it is a design actually, okay, arabes hum kya pad rahe hum hum bahut brief mein hum features pad rahe of indo islamic architecture, and this is a basically it is a design, okay, it is a very alluring form of design, okay, which is quite commonly used for decoration, ठीक है। तो ये डेकोरेटिव पैटर्न और आपने देखा भी होगा शायद अगर बहुत सारे ऐसे विजिट्स किया है, एंड दिस इज एक्चुअली इसका मेन फीचर जो है आप देख सकते हो, दिस इज लाइक अ ज्योमेट्रिकल वेजिटेल ऑर्नामेंटेशन, ठीक है, इट इज लाइक अ ट्री कमिंग अप, इसलिए वेजिटेल वर्ड इज बीइंग यूज्ड, इस जिसमें आप देख सकते हो पत्ते, ओके, लीव्स कमिंग आउट ऑफ डिफरेंट ब्रांचेस, ओके, सो दिस इज लाइक अ ज्योमेट्रिकल, आपका आप बोल सकते हो कि आप ये एक वेजिटेल ऑर्नामेंटेशन है, वेजिटेल इज कमिंग फ्रॉम द वर्ड बिकॉज इट इज लाइक कॉन्टिन्यूस एक स्टेम, ओके, स्टेम से आपका एक स्प्लिट हुआ रेगुलर, उसके बाद लीफी सेकेंडरी स्टेम्स है ये, उसके बाद आप लीफी मेटेरियल यू कैन सी दिस, ठीक है, सो इसको हम क्या बोलते हैं, इसलिए आप ज्योमेट्रिकल वेजिटेल ऑर्नामेंटेशन, और इस मेथड को, इस डेकोरेशन को हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे अरबेस्क्यू मेथड, ओके, कैन यू सी दिस अरबेस्क्यू मेथड, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, आप देख सकते हो यहाँ पे है स्प्लिट रेगुलरली फ्रॉम अ कॉन्टिन्यूस स्टेम, लीफी है सेकेंडरी स्टेम्स, और ये आप देख सकते हो ज्योग्राफिकल वेजिटेल ऑर्नामेंटेशन, अगर प्रीलिम्स में पूछेगा सो डायरेक्टली आपको यही लाइन टिक करना है, ठीक है। सो अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन सी दिस आर द ब्यूटिफुल जाली वॉक्स, तो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम फीचर्स ऑफ इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर पढ़ रहे हैं, एक बार रिवाइज अगर करना चाहते हैं आप लोग, सो दिस इज द आर्कवेट स्टाइल, ठीक है, आर्कवेट स्टाइल क्या है हमने समझ लिया, मीनार्स का यूज, ताजमहल आप इमेजिन करो चारों साइड चार मीनार्स होते हैं, ठीक है, लाइक द बिग पिलर्स, देन वी हैव द मोर्टार सीमेंटिंग एजेंट, देन ह्यूमन एंड एनिमल फिगर्स को अवॉइड किया जाता है, बहुत स्पेसियस होते हैं, ठीक है, देन कैलीग्राफी का यूज होता है फॉर डेकोरेशन, और अरबेस्क्यू मेथड इज अ डिफरेंट मेथड ऑफ डेकोरेशन, ठीक है, वी हैव सीन दिस, देन अगेन जाली वर्क्स, ठीक है, आप अगर आगरा फोर्ट वगैरह जाते बहुत ब्यूटीफुल जाली वर्क्स दिखेगा वहां पे, ठीक है, एंड जाली वर्क्स ऑल्सो सिग्निफाइड व्हाट, दैट इट गिव्स इंपॉर्टेंस टू द इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट, ठीक है, यहाँ पे लिखा है, देखो जाली वर्क्स विच सिग्निफाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट, बिकॉज वहां से लाइट इमर्ज एंटर करते हैं, ठीक है, देन अगर आप ये इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर विजिट करोगे वहां पे यूज ऑफ वाटर बहुत जगह आप फाउंटेन्स वगैरह दिखेगा वहां पे आपको, ठीक है, गार्डन्स के अंदर आपको फाउंटेन्स दिखेगा, एंड देयर इज अ लॉट ऑफ यूज ऑफ वाटर इन द प्रेमाइसेस ऑफ द कंस्ट्रक्शंस इन द फॉर्म ऑफ कोर्टयार्ड, पूल्स होते हैं, फाउंटेन्स होते हैं, स्मॉल ड्रेन्स होते हैं, ठीक है, सो वाटर वॉज यूज, आप अगर जमा मस्जिद भी जाओगे वहां पे भी आपको एक लेक दिखेगा, ठीक है, सो वाटर बेसिकली रिलीजियस पर्पज के लिए यूज होता है, कूलिंग ऑफ द प्रेमिस के लिए यूज होता है, एंड डेकोरेटिव पर्पज के लिए भी आपका यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर दैट अबाउट द इस्लामिक रूल्स इज अबाउट द चार बाग स्टाइल ऑफ गार्डनिंग, ओके, चार बाग स्टाइल मतलब ये देख सकते हो, मतलब एक बहुत बड़ा एरिया को आपको चार गार्डन में डिवाइड कर देगा, एंड दिस यू कैन वेरी ब्यूटिफुली यू कैन सी दिस इन द ह्यूमायंस टॉम, इफ यू गो एंड विजिट दिल्ली, ओके, वहां पे आपका आप ह्यूमायंस टॉम जाओगे तो वहां पे आपको ये चार बाग स्टाइल ऑफ गार्डनिंग आपको देखने को मिल जाएगा, ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, अ डिफरेंट डेकोरेटिव मेथड जिसको हम बोलेंगे पिएत्रा दूरा, ठीक है, सो हाउ दिस इज डिफरेंट फ्रॉम योर अरबेस्क्यू मेथड और योर कैलीग्राफी मेथड, बिकॉज दिस इज यूजिंग वेरी, इट इज अ टेक्निक एक्चुअली, इट इज यूजिंग अ स्पेशियस स्टोन्स एंड जेम्स विच आर पुट इन द स्टोन वॉल्स, एंड विद डेट दे आर डूइंग वट दे आर डेकोरेटिंग, ओके, दे आर डेकोरेटिंग द आर्किटेक्चर्स, ठीक है, सो दिस इज व्हाट, दिस इज अनदर यूनिक फीचर ऑफ द यूज ऑफ फोरशॉर्टनिंग द टेक्निक इन द बिल्डिंग्स, ठीक है, सच एज इंस्क्रिप्शन, सो एक तो बात ये हो गया आपका, ठीक है,
एंड अपार्ट फ्रॉम दैट एक दूसरा मेथड जो हम यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं फोर्स शॉर्टनिंग टेक्निक. व्हाट इज दिस टेक्निक, डू यू कैन यू अंडरस्टैंड दिस टेक्निक? आपने अगर नोटिस नहीं किया, यहाँ पे डायग्राम एक्चुअली नहीं है, ओके, बट लेट मी एक्सप्लेन यू द फोर शॉर्टनिंग टेक्निक. एक्चुअली अगर आप एक बुलंद दरवाजा या फिर इफ यू विजिट एनी गेटवेज ऑफ द इंडो इस्लामिक, तो गेट में ही आपको क्या दिखेगा, आपको दिखेगा अरबिक स्क्रिप्ट्स, राइट? यू विल सी सम अरबिक स्क्रिप्ट्स. ओके, लेट मी जस्ट सी इफ आई कैन शो इट टू यू. Okay, so we have got something. See this. I hope you can see this diagram. Now we are understanding this one. Okay, what is foreshortening technique? So आप देखे यहाँ पे लिखा है कि that these inscriptions appear to be closer than it really is. ठीक है? So इसका मतलब क्या है? If you see this diagram very carefully, so you can see this portion. Okay, the please follow the cursor. तो ये आप now ये technique कौन सा है? Okay, can you tell me what technique is this one? Okay, if you see this technique, this is your arabesque method, right? ये arabesque method, यहाँ पे जो diagrams दिया हुआ है, यहाँ पे अगर stones भी है तो pietra duera भी बोलेंगे हम, ठीक है? And this is what your arcuate style. But फिलहाल आप इसमें concentrate करो, ये पूरा portion में. तो when we'll see, आप तो यहाँ पे खड़ा हो ना, yes or no? So, यहाँ पे जो अरबिक जो स्क्रिप्ट का साइज दिखेगा और यहाँ पे जो दिखेगा आपको फ्रॉम दिस लेवल, यू विल सी दैट ऑल द स्क्रिप्ट्स आर ऑफ द आपको सेम अपीयर हो रहा है. लेकिन यहाँ का ये ऊपर वाला जो पोर्शन है यहाँ पे तो बहुत छोटा दिखना चाहिए नीचे से देखने से, बिकॉज इट इज वेरी फार फ्रॉम यू. लेकिन ये छोटा नहीं दिखेगा, बिकॉज व्हाट दे डू, दे इंक्रीज द साइज ऑफ द स्क्रिप्ट्स एज यू मूव अपवर्ड्स, सो दैट यू कैन सी दिस very clearly from the below level, and that is what is known as your foreshortening technique. Because yahan pe jo inscription aapka closer appear hota hai, but then it really is actually mein wo bahut dur mein hai, lekin wo aapko close appear hoga. Okay, so that is the meaning of your foreshortening. So I hope you have understood. We are reading the features of art and features of Indo-Islamic in great details. Okay, please see the next point, that is about your difference between arcuate style and trebiate style. So we have already seen trebiate में आपका क्या होगा, ये lintel use होगा. Arcuate में आपका arcs and domes का use होगा, ठीक है? ये mainly use होता है आपका शिखारा. And what is शिखारा? We'll see this in the temple architecture of India. So वहाँ पे जो आपका main जो आपका structure रहता above your गर्भ गृहस of your temples, ठीक है? उसको हम क्या अलग अलग नाम से जानते हैं. North India में we call it as शिखारा, South India में we call this as विमाना और something else, ठीक है? We'll see that later on. रेखा गृहस भी बोलते हैं उड़ीसा के साइड में, ठीक है? When we are seeing this, their lintels are getting used, but domes के लिए हम क्या use करते हैं आपका arcuate style of architecture. Then minars were absent. Yes or no? When lintels were being used in the temples, we do not see any minars, but यहाँ पे minars four corners में of mosque का आप देखते हो minars बना हुए रहते हैं. और यहाँ पे हमने discuss किया कि building material यहाँ पे stones था, right? लेकिन यहाँ पे अभी क्या होगा, आपका mortar use होगा, concrete बनाने के लिए brick, lime, plaster, mortar are being used for constructions. ठीक है, सो दिस इज व्हाट. नाउ विल स्टार्ट विद द स्पेसिफिक डिटेल्स ऑफ आर्किटेक्चर ड्यूरिंग द दिल्ली सल्तनत पीरियड. ओके,
सो यू कैन सी दैट दिल्ली सल्तनत पीरियड में आपका काफी सारे हमारे डायनेस्टीज थे, जैसे स्लेव डायनेस्टी हो गया, खिलजी डायनेस्टी हो गया, तुगलक डायनेस्टी हो गया, लोधी डायनेस्टी हो गया, ठीक है. सो दिस थिंग्स आर ऑल्सो देयर इन आवर एनसीईआरटी, ओके. सो डू नॉट वरी अबाउट एनीथिंग. टाइपोलॉजीज ऑफ स्ट्रक्चर्स, इसमें एग्जाम्पल्स भी दिया हुआ है, ओके, कहाँ कहाँ पे है जमा मस्जिद, ओके, दरगाह, मीनार्स, ऑल दिस थिंग्स आर गिवन हियर. देन कैटेगरीज ऑफ स्टाइल में, नाउ वी विल सी दिस. We have four important categories. Imperial style, जिसको हम बोलेंगे of the Delhi Sultanate time period. Okay, you'll get these notes after the class. Okay, don't worry. And anyways, you have the Nitin Singhania book. You can see it from the pages. And हमारे notes will be more than sufficient. Okay, this is also the compilation of your NCERT of class 11 finance book. So you can see that there are four categories. Imperial style, that is your Delhi Sultanate. Provincial style, जिसमें आपका अलग अलग प्रोविंसेस थे, मांडू, गुजरात, बंगाल, जौनपुर. ये हम कहाँ पढ़े थे? हम मीडियवल हिस्ट्री क्लासेस में इसको पढ़े थे, नॉर्थ इंडियन प्रोविंसेस, आपको अगर याद है तो, ठीक है. अगर याद नहीं है तो प्लीज रिवाइज करिए. उसके बाद हम मुगल स्टाइल देखेंगे, दिल्ली, आगरा, लाहौर का, एंड देन डेकानी स्टाइल, दैट इज योर बीजापुर एंड गोलकंडा, ठीक है. अगर कोई एपीएससी दे रहा है उनके लिए दिस टॉपिक एंड दिस टॉपिक विल नॉट बी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. यू कैन स्किप ऑल्सो इफ यू वॉन्ट, बट इफ यू एंजॉय यू कैन गो अहेड. एपीएससी के लिए दिस टॉपिक एंड दिस टॉपिक विल नॉट बी वेरी इंपॉर्टेंट, बट यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट होगा ऑल फोर टॉपिक्स. बट फॉर एपीएससी यू कैन जस्ट सी दिस इंपीरियल स्टाइल, ओके, एंड द मुगल स्टाइल, ओके, दैट इज ऑफ दिल्ली सल्तनत एंड द मुगल्स, ओके. सो लेट अस फर्स्ट सी फ्रॉम योर फ्रॉम द दिस वन, दैट इज योर नितिन सिंघानिया बुक. सो वट इज द इंपीरियल स्टाइल? और इंपीरियल स्टाइल में हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे फ्रॉम आवर स्लेव डायनेस्टी. और आपको याद है कि हमने मीडियवल हिस्ट्री क्लासेस में स्लेव डायनेस्टी बहुत डिटेल्स में पढ़ा है, जिसमें उन लोगों को हम ममलूक्स भी बोलते हैं, राइट. सो इसीलिए हम ये स्लेव डायनेस्टी के टाइम पीरियड में, ओके, हम इसको क्या बोलेंगे, ममलूक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर. ऑल्सो वी कैन सी दिस, ओके, इट इज रिटन हियर, यू कैन सी इट इज रिटन एज ममलूक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, ओके. और इसमें बेसिकली क्या हुआ, नाउ यू सी दे आर द स्लेव्स एंड दे हैव दे वर द स्लेव्स ऑफ योर अर्लियर किंग्स, लाइक गजनी का ही तो मोहम्मद घोरी का, सॉरी मोहम्मद घोरी का जो नॉट गजनी, ओके, मोहम्मद घोरी का जो स्लेव था कुतुबुद्दीन ऐबक, ही एक्चुअली फाउंडेड योर स्लेव डायनेस्टी, राइट. सो आपका ही केम एंड ही वॉज नॉट हैविंग दैट अमाउंट ऑफ यू नो द फिनांस पार्ट टू स्टार्ट न्यू बिल्डिंग्स एंड एवरीथिंग, एंड दैट इज वाई जो भी हिंदू स्ट्रक्चर्स था उस टाइम पीरियड में उसी को रीमॉडल करना स्टार्ट किया, ठीक है. एंड वी नो दैट जो अभी के टाइम पीरियड में जहां पे कुतुब मीनार है वहां पे पहले जैन टेम्पल्स थे, ठीक है, और उसी को कन्वर्ट करने लगा. तो दैट इज व्हाट दे स्टार्टेड टू रीमॉडल ऑफ द एग्जिस्टिंग हिंदू स्ट्रक्चर्स, ओके. सो सबसे पहले स्लेव डायनेस्टी का जो बेस्ट आपका आर्किटेक्चर हम देखेंगे, दैट इज योर कुतुब मीनार. ये तो फाइव स्टोरी आर्किटेक्चर है, लेकिन कुतुबुद्दीन ने सिर्फ आपका ग्राउंड फ्लोर को बनाया था. प्लीज सी दिस पॉइंट वेरी केयरफुली, ओके, प्लीज सी दिस पॉइंट वेरी केयरफुली. कुतुबुद्दीन ने आपका सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बनाया था. उसके बाद विल सी इल्तुतमिश ने कैसे यहाँ पे लिखा, आप देख सकते हो. नेक्स्ट थ्री स्टोरीज आर वेयर डन बाय इल्तुतमिश एंड लास्ट स्टेज वाज डन बाय फिरोज शाह तुगलक. और ये हमने देखा था फिरोज शाह तुगलक जब हम मीडियवल हिस्ट्री पढ़ रहे थे. सो कुतुब मीनार बनाने में तीन इंपॉर्टेंट पर्सन वर एंगेज्ड, ओके, यू कैन सी कुतुबुद्दीन ऐबक, देन वो बिल्ड द ग्राउंड फ्लोर, देन इल्तुतमिश द नेक्स्ट थ्री, एंड द फिफ्थ फ्लोर वाज डन बाय फिरोज शाह तुगलक. अलग एग्जाम्पल्स ऑफ दिस स्लेव डायनेस्टी वेयर व्हाट, कुआतुल इस्लाम मॉस्क, जो आपका, प्लीज इस पॉइंट को ध्यान से देखिए, ये मैच द फॉलोइंग में आ सकता है, ठीक है. इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज का नाम दे देगा और उनका इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्शंस का नाम दे देगा, एंड यू विल बी आस्क्ड टू डू द मैच द फॉलोइंग. सो कुआतुल इस्लाम मॉस्क, ये आपका कुतुब मीनार प्रेमिस के अंदर ही है. आपने अगर कुतुब मीनार विजिट किया आपको दिखा होगा. एंड दिस वॉज ऑल्सो कन्वर्टेड फ्रॉम अ जैन टेम्पल, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ठीक है. तो आप ये देख सकते हो, ओके. सो दिस वेर द आर्कुएट सिस्टम्स, ओके, दिस वेर द आर्कुएट सिस्टम्स, दिस इज विजिबल. And this was the Arai Dinka Jopra, okay? It was converted later on, which is now present in the Ajmer, okay? Then this were the ये आपका एक तो सबसे पहले आपका कुतुब मीनार हो गया, ठीक है, which was then Arai Dinka Jopra and Kuatul Islam Mosque, okay? Kuatul Islam Mosque जो आपका कुतुब मीनार के अंदर है, that is an example. Arai Dinka Jopra जो आपका अजमेर में है, that is an example of slave architectures. And आपका कुतुब मीनार इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल. दिस इज द पिक्चर ऑफ अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो आपका अजमेर में है, ठीक है. एंड यू कैन सी द अर्कुएट स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर हियर, ओके. आई थिंक यू कैन सी. देन यू कैन ऑल्सो सी दैट दिस वेदर, दिस वेदर व्हाट, दिस वेदर व्हाट, व्हाट वी विल सी दिस, कैन यू टेल मी, दिस द फोर्स, ये अभी जो हमने देखा था, ओके, यू कैन सी दिस इफ यू डू नॉट रिमेंबर. दिस वॉज नोन एज योर फोर्स शॉर्टनिंग,
ओके, दूर का चीजों को आप पास दिखाओ, ओके. सो एंड देन वी हैड सीन अबाउट अगेन योर यू कैन सी दिस डिजाइन, ओके. इसको हम क्या बोलेंगे, प्लीज डिवाइस आरबस्क्यू मेथड. Okay, so all these things are actually visible because we are studying the Indo-Islamic architecture, and these things are visible in this one. Okay, this is a black and white. ये आप यहाँ पे four shortening वाला method आपको दिखेगा, arbuscue method also you can see this, and this is the arcuate method. Okay, so this is the type of architecture. So next time you visit these places, you please understand these parts. Okay, इसके बाद slave dynasty खत्म, इसके बाद जो important next डायनेस्टी था दैट इज योर खिलजी डायनेस्टी. ओके, एंड खिलजी डायनेस्टी का जो आपका आर्किटेक्चुरल स्टाइल है उसको हम क्या बोलेंगे, सेल्जुक स्टाइल. प्लीज रिमेंबर दिस, वी विल सी इट इज एट सेल्जुक स्टाइल. एंड सेल्जुक स्टाइल दे वर यूजिंग व्हाट, रेड सैंडस्टोन. ठीक है, दे वर यूजिंग योर रेड सैंडस्टोन. ये आपको याद करना है बिकॉज दिस वॉज अ रिमार्केबल feature of the Seljuk style of architecture or the Khilji style of architecture, and this also the prominence of arcuate style began from this period. ठीक है, arcuate style का prominence अब से बहुत ज्यादा practice करने लगेगा, and mortar also began to be used prominently in all the constructions as a cementing agent. ठीक है, so best examples क्या आपका अलाई दरवाजा जो अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था, Siri fort etc. all these are the best examples. Okay, so अलाई दरवाजा if you want to see, I can just show it to you, or you can also Google it later on. Alai Darwaja. Okay, just since it is a beginning, I want to show it to you. You can see this one, Alai Darwaja. Okay, which was done by. You can see this image. Can you see the arcuate style? आप देखो ये arcuate style क्या है यहाँ पे? चारों ओर ये dome बैठा दिया वहाँ पे. Lentils तो नहीं है ना यहाँ पे? Okay, then you can see this thing. This is a jali work. Okay, ये jali work है. Then यहाँ पे आपको designs में, now this is not very clear in this image. Okay, यहाँ पे आपको दिखेगा, this is the arcuate style. Okay, then this is the domes. Close से और अच्छे से दिखेगा यहाँ पे. यहाँ पे लिखा रहेगा, ठीक है? All your other features of Indo-Islamic architecture. So this was the Alai Darwaja we have seen. And Siri fort also. If you just see the Siri fort once, okay, once I can show you two all the important features. Okay, this is not in a very good condition. यहाँ पे भी आप देख सकते हो Siri fort में, okay, the dome and the arcuate styles and everything. ठीक है, but this is not in a very good condition right now. So let us move ahead. Next important dynasty, there is your Tughlaq dynasty. आपको पता है Tughlaq, Muhammad bin Tughlaq के बारे में हमने पढ़ा था. उन्होंने काफी सारे क्या किया था, experiments किया था, which were failed. Okay, and उनका financial crisis अच्छा नहीं था. That is why they will be using now cheaper. That is your grey sandstones. ठीक है, और इनका एक बहुत famous ये कुतुब मीनार अलाई दरवाजा यहाँ पे दिखाया गया है. ठीक है, ओके, इन्होंने कुछ गलती किया होगा, बट अदरवाइज यहाँ पे तुगलकाबाद का इमेज होना चाहिए था, बट एनीवेज दिस वाज नॉट बाय द तुगलक्स. ओके, सो तुगलक्स ने ग्रे सैंडस्टोन यूज किया, एंड दे वर यूजिंग द बेटर सिस्टम. एंड बेटर सिस्टम के क्या बोलेंगे, स्टोपिंग वॉल्स. ये पॉइंट मैंने आपको ऑलरेडी बोला था इन आवर मेडिवल क्लासेस. ठीक है, स्टिल अगर हम तुगलकाबाद विच इज अ पार्ट ऑफ दिल्ली, इफ यू सी दिस, यू कैन सी दिस वेरी वेल. ओके, इन्होंने ग्रे सैंडस्टोन यूज किया था. ओके, यू कैन सी द कलर ऑफ दिस, यू कैन सी दिस इज नॉट रेड सैंडस्टोन. ठीक है, अच्छा, हम अगर अलाई दरवाजा देखेंगे, डिड यू सी द रेड सैंडस्टोन, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑब्जर्व. ओके, यू कैन सी दिस आर द रेड सैंडस्टोन्स, राइट. यहाँ पे रेड सैंडस्टोन काफी प्रोमिनेंट मैनर में यूज किया गया था. Okay, you can see this. These are all the red colors. Okay, ये red sandstone है, इसलिए red colors. लेकिन you see the Tughlaqabad image. These are all green color. And can you see the slope in the walls? Okay, so these slopes were done for actually two basic reasons. एक, आप देख सकते हो यहाँ पे भी slopes में आप देख सकते हो कि यहाँ पे base में this is quite what? This is quite bigger. But ऊपर जाके ये छोटा हो जाता है. ठीक है, why? Because they wanted to strengthen their walls.
एक तो ये रीजन था, और दूसरा जो अगर आप यहाँ पे अटैक करोगे गोली वोली मार के तो डेथ विल गेट रिफ्लेक्टेड, ठीक है। सो इसको हम क्या बोलेंगे, बेटर सिस्टम। ओके सो दिस आर द दिस इज द बेटर सिस्टम विच वॉज कैरेक्टराइज बाय स्लोपिंग वॉल्स टू गिव मोर स्ट्रेंथ टू द बिल्डिंग। ओके और ये पोर्शन हमने ऑलरेडी देखा, आप देख सकते हो कि बीच यहाँ पे ये काफी एक्सटेंडेड है और यहाँ पे काफी ये नैरो है। ओके सो दिस इज टू व्हाट, कि बेस में आप काफी स्ट्रेंथ डेवलप कर रहे हो। ओके एंड दैट इज व्हाई, दैट इज हाउ इट वाज डेवलप्ड, एंड यू कैन सी दिस इज आल्सो नॉट इन अ वेरी गुड कंडीशन, दिस इज देयर इन दिल्ली। ओके सो यू कैन सी दिस तुगलावाद ग्रे सैंडस्टोन, प्लीज इसको याद रखना। ओके उसके बाद नाउ वी मूव अहेड टू द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डायनेस्टी, दैट इज योर लोदी डायनेस्टीज। ओके दैट इज योर लोदी डायनेस्टीज। सो लोदी डायनेस्टीज इज अंडर द लोदी डायनेस्टी ऑब्वियसली, मतलब लोदी आर्किटेक्चर्स, ठीक है। और जो आपका अच्छा इसके ऊपर जो हम अगर इसके बारे में हम देख लो एग्जाम्पल्स ऑफ तुगलकाबाद, सिटीज ऑफ तुगलकाबाद, जहांपन्ना, ठीक है, जहांपन्ना एंड देन फिरोजाबाद, ये सारे तुगलकाबाद आर्किटेक्चर का पार्ट है। ओके देन लोदी डायनेस्टी में आपका आप देख सकते हो कि अंडर देम आर्किटेक्चर कंटिन्यू टू अ बैक सीट। ओके लोदीज में, लोदी डायनेस्टी में आपको अगर याद है तो इफ यू रिमेम्बर they were having quite a like lot of conflicts with the Su dynasty also, and Rajputs ke sath bhi inka kafi conflicts tha, aur Tughlaqabad mein bhi kafi crisis tha, back seat liya tha culture part aspect, yahan pe bhi culture part culture aspect back seat mein though it went, but it started with the introduction of double domes, ye aap dekh sakte ho, theek hai, yahan pe ek dome, theek hai, and then iska upar aur ek dome, theek hai, so this is coming in prelims definitely. It's, you should know it very carefully. So double domes यहाँ पे आपके पास है, आपके सामने, and this was introduced by whom? It can be simply asked in prelims. This was done by your Lodis. तो ये double domes actually क्यों था? तो reasons यहाँ पे दिया हुआ है to give strength to the structure. Okay, because आप सोच सकते हो कि अगर इसके ऊपर एक बड़ा dome बना देते हो तो वहां पे इतना दूर तक there is no support. Okay, so then actually it और support तो एक बात है, and दूसरा बात ये है कि आपका जो sound system, ओके जो साउंड सिस्टम एक्वास्टिक, दैट इज ऑल्सो इको वगैरह बहुत ज्यादा होता है, एंड दैट इज वाई आपका एक तो स्ट्रेंथ देने के लिए, ओके और जो आज का टाइम पे फॉल्स सीलिंग का कॉन्सेप्ट है, यू कैन इमेजिन दैट, ओके द टोम्स बिल्ड ड्यूरिंग दिस फेज वेर हार्ड एंड बेयर, ओके विदाउट एनी लेविस डेकोरेशन, बिकॉज दिस टुक अ बैक सीट। ओके काफी ये लोग दे वर गोइंग थ्रू अ लॉट ऑफ यू कैन से क्राइसिस, एंड लेकिन इनका एक था कि ये जो स्ट्रक्चर था इट वॉज ऑक्टागनल इन शेप। ओके एंड एग्जाम्पल्स आपका लोदी गार्डन्स, द सिटी ऑफ आगरा विच वॉज एस्टेब्लिश बाय योर सिकंदर लोदी। ओके सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस वेरी वेल। ओके हमने बहुत डिटेल्स में बढ़िया से इसको कवर किया है। देन अपार्ट फ्रॉम दिस द प्रोविंशियल पोर्शंस, दोज आर नॉट वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पर्सपेक्टिव, राइट नाउ आई एम स्किपिंग। ओके यू ऑल कैन गो थ्रू इट फ्रॉम द बुक, ठीक है। सो we are directly moving ahead with the Mughal architecture, okay, so now we need to see the Mughal architecture in great details again, and if we see this, this will take a time, okay, of almost 1 hour or so, so we will continue this tomorrow. Okay, so today's class was just a starting with a brief introduction of your Indo Islamic आर्किटेक्चर। हमने कुछ चीजें बहुत डिटेल्स में कवर किया है, दैट इज रिगार्डिंग आवर फीचर्स ऑफ इंडो इस्लामिक आर्ट एंड आर्किटेक्चर अलोंग विद ऑल द दिल्ली सल्तनेट्स, ऑल द मेजर फीचर्स। ओके सो अपार्ट फ्रॉम दैट ये सब एनसीईआरटी में जो है वी विल एनीवेज कंप्लीट इट। ओके दिस आर द इमेजेस ऑफ आर्कवेज स्टाइल, ठीक है, ये पुराना किला का भी एग्जाम्पल है, आप देख सकते हो। देन अगेन एनसीईआरटी में ये पिएट्रा दूरा जो हमने ऑलरेडी देखा है, ठीक है, दो दो पैनल ऑन द वॉल आगरा, ठीक है, सो दीज आर ऑल द टेक्निक्स। देन यू कैन सी दीज आर द जालीज, ओके, इंट्रिकेट वर्क ऑफ जाली अजमेर फोर्ट एट जयपुर, वी दिस वे टॉक थिंग्स दैट वी आर डिस्कसिंग अबाउट द फीचर्स ऑफ इंडो इस्लामिक। ओके देन दीज आर देर ऑल्सो मल्टीपल फोलिएशन, ये एनसीईआरटी में आप देख सकते हो, ओके मल्टीपल फोलिएशन ये सब है, ठीक है, यू कैन सी दिस। Then you can see about the inverted lotus. Okay, this is a inverted lotus. Lotus. This is also a feature of your Indo-Islamic art and architecture. Okay, so apart from that, we had already seen the forts. Okay, and
these forts, anyways, these are the provincial forts. ठीक है, ये हमने skip किया, otherwise we'll do it tomorrow. And मीनार्स के बारे में we have already discussed. कुतुब मीनार हमने देख लिया है, ठीक है. Then चांद मीनार at Daulatabad, okay. The Minar architecture was very prevalent at this time period. Then tombs also we have seen, right? बीच में एक tomb, Arcuet, and then बीच में tomb, okay. Then we have seen the structures of common people. Now this is also a Jama Masjid, Arcuet style, and you can see the tombs, and this is a Minar, okay. So we've seen these Minars. So we've discussed these things in great details. You can read these things. Apart from that, the provincial systems here, we'll see this tomorrow, and then we'll start with the Mughals, okay. So we'll get these notes, okay, in the WhatsApp groups. ताज महल में आप देख सकते हो, दिस आर द मीनार्स, ओके. ये आर्कवेट स्टाइल है, ये आपका इन बहुत ही आपका अरबस क्यू मेथड, एंड देन दिस इज व्हाट यू कैन सी फोर शॉर्टनिंग मेथड. दिस इज द डोम, ओके, एंड दिस इज द गार्डनिंग एंड स्पेशियस, ओके. यहाँ पे बीच में दिस आर द जालीस वर्क, ओके, और यहाँ पे बीच बीच में पिएट्रा द्वारा भी है, ठीक है. अरबिक कैलीग्राफी भी है यहाँ पे, बहुत डिटेल्स में लिखा हुआ. सो यू कैन सी एवरीथिंग इज देयर. चार बाग सिस्टम भी है यहाँ पे, ठीक है. सो दिस इज ऑल्सो द अरबिक कैलीग्राफी, यू कैन सी. And Gol Gumbad, all these things we'll come to know, and this is a part of provinces. Okay. Anyways, we'll cover it in tomorrow's class, the provincial, and then we'll move ahead with the Mughals part. Okay. And this was the end of this chapter of your NCRT. We'll discuss the provinces part tomorrow, and then Mughals part tomorrow. Okay. So let's meet tomorrow again. I hope you enjoyed the class. Okay. We have briefly discussed in great details about our Indo-Islamic art and architecture. So I'm ending the class here. We'll meet tomorrow. Please study well, revise well. You'll get the notes immediately after the class. Okay, and all the best. Thank you and good night.